अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईनु या फ़त्ताह। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअ, आमीन या रब्बल आलमीन। तजवीद में इंशाअल्लाह अगला सबक हम देखते हैं कि तजवीद की ज़रूरत क्यों सीखें ये इल्म, हम क्या ज़रूरत है तजवीद सीखने की। तो उसका जवाब इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगी आपको देने की कि तजवीद हम इसलिए सीखें ताकि हम लहन से बचें। लहन, ला हा नून, लहन के मानी होते हैं गलती करना, यानी तिलावत में हम गलती ना करें, इसलिए हम तजवीद का इल्म सीखें। इसलिए हमें जो है वो तजवीद के इल्म सीखने की ज़रूरत है। क्यों? तजवीद का इल्म सीखना वाजिब है पहली बात तो, क्योंकि देखिए अगर हम सही तरीके से तजवीद अगर नहीं सीखेंगे तो प्रोनाउंसिएशन में गलती होगी, हर्फ के अल्फाज की अदायगी में गलती होगी, तो क्या होगा, तो मानी गलत हो जाएंगे। अल्लाह के कलाम में जो है उसके मानी जो है वो गलत हो जाएंगे। और अरब की जो ये खूबसूरती है अरब ज़बान की, अरबी ज़बान जो है कि साउंड चेंज, मीनिंग चेंज। बहुत सिंपल सा रूल याद रखिए, साउंड ज़रा सा भी चेंज होगा, आपका मखरज ज़रा सा भी चेंज होगा, मानी डेफिनेटली चेंज हो जाएंगे। और आपको पता है गलती इतनी इस हद तक गलती हो जाती है कि यानी बिल्कुल गलत इतने कि कुफ्र या मानी बन जाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। मसलन देखिए आपकी कुछ हर्फ अलग अलग होते हैं ना, जैसे हमज़ा है, आइन है, इस तरीके के, लेकिन लोग क्या करते हैं उसको एक ही जैसे प्रोनाउंस करते हैं। अलिफ का भी वही साउंड, हमज़ा का भी वही साउंड और आइन का भी वही साउंड, सेम मखरज सबका निकाल देते हैं, एक जैसे ही प्रोनाउंसिएशन सबका रहता है। और देखिए इसको बेएहतियाती या फिर लाइल्मी में कहिए, लोग ऐसा करते हैं, बिल्कुल गलत अदायगी होती है उनकी। और उस पर भी सोचिए ज़रा, जब आप किसी को इस तरीके से गलत पढ़ते हुए आप सुने और उनसे अगर कहा जाए कि क्यों ऐसा पढ़ते हो, देखो अलिफ अलग है, हमज़ा अलग है और आइन अलग है, तो आपको क्या जवाब मिलता है? शायद मुझे जो जवाब मिलता है शायद आपको भी वही मिलता हो। हम ऐसे ही पढ़ते हैं, क्या करें, हमारी ज़बान पर ऐसे ही बैठ गए हैं, क्या करें, हमने पहले लोगों को ऐसे ही पढ़ते हुए देखा है, नहीं हमको नहीं जमता अभी जैसे अभी के लोग पढ़ते हैं। अल्लाह की पनाह, ये क्या बात हो गई? मतलब क्या कुरान तुम अपनी ज़बान में अपने मुताबिक पढ़ोगे? ये उज़र दोगे अल्लाह के सामने? और कुछ लोग तो ऐसे भी मैंने देखे हैं कि तजवीद के रूल्स एंड रेगुलेशन प्रॉपर बाय हार्ट एकदम अच्छे तरीके से उन्हें याद होते हैं, उसके बावजूद वो कुरान पे अप्लाई नहीं करते हैं, सही एप्लीकेशन उनका नहीं होता है, सही मखरज उनका नहीं निकलता है। अल्लाहु अकबर। चलिए छोड़िए इन सब को, अब देखते हैं इंशाल्लाह कि जो गलतियां हमसे होती हैं तो उसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं कि अगर अरबी में अगर आपका तलफ़ुज़ गलत हुआ, आपका प्रोनाउंसिएशन रॉन्ग हुआ, तो मानी के एतबार से कैसे ये बदल जाते हैं इंशाल्लाह देखते हैं। देखिए कुछ लेटर्स, कुछ अरबिक लेटर्स जो है वो सिमिलर साउंड वाले होते हैं, एक जैसी आवाज़ नॉर्मल बातचीत में हम इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आपको हैरत होगी कि मानी के एतबार से अगर आपने इनका तलफ़ुज़ सही अदा नहीं किया तो मानी चेंज हो जाते हैं। जैसे कि अलिफ, आइन और हमज़ा, ये सब एक जैसी आवाज़ निकालते हैं जबकि अलग अलग इसका साउंड है। फिर ता, टोआ, उसके बाद सा, सीन, स्वाद, हा, हा, दाल, डॉट, ज़ाल, ज़ा,
ज़ा, क़ाफ, काफ। देखा आपने, यानी ये जो है एक जैसे सिमिलर साउंड वाले हैं लेकिन सबका साउंड डिफरेंट है। अब इंशाल्लाह देखते हैं कि मानी के एतबार से कैसे ही बदलते हैं। जैसे कि आप देखिए कुरान में बहुत ही कॉमन एक लफ्ज़ है हमज़ा से, हमज़ा आप कहिए या अलिफ कहिए, अलीमुन, अलीमुन। और वहीं पर जो है आइन से एक लफ्ज़ है अलीमुन, अलीमुन। अब देखिए बज़ाहिर तो आप इसको भी आप अलीमुन पढ़ देंगे, इसको भी अलीमुन पढ़ देंगे, लेकिन मानी के एतबार से देखते हैं। अलीमुन जो हमज़ा से या अलिफ से होता है वो है दर्दनाक। उर्दू का लफ्ज़ है अलम, उसी से निकला ये दर्दनाक। और अलीमुन क्या है? अल्लाह सुब्हानहू तआला का एक नाम है, एक सिफाती नाम है, द नेम ऑफ द अल्लाह, बहुत जानने वाला। तो नाउज़ बिल्लाह, जहाँ हम तिलावत कर रहे हैं अल्लाह ताला बोल रहे हैं अज़ाबुन अलीमुन, अज़ाबुन अलीमुन, दर्दनाक अज़ाब है। और कहीं अल्लाह ताला बोल रहे हैं अल्लाह हुवल्लाहु अलीमुन खबीरुन, अलीमुन खबीरुन, और आप उसको पढ़ रहे हुवल्लाहु अलीमुन खबीरुन। तो आपने क्या किया? नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह ताला जहाँ ये कह रहे हैं कि अल्लाह बहुत बाखबर है और ख़बर रखने वाला है, और आप कह रहे हो अल्लाह दर्दनाक है। अस्तग़फिरुल्लाह। यानी कोशिश करिए इसको सही तरीके से अदा करने की। फिर उसके बाद लफ्ज़ है ता और ता। ता से कुरान में एक वर्ड आया है तीन, सूरत तीन है, तीन वत्तीनी वज़्ज़ैतून सूरत है वो। तीन का मतलब क्या होता है? इंजीर, फिग जिसको कहते हैं, ओके। और उसी से कुरान में त्वा, त्वा जिसको उर्दू में तोएं कुछ लोग कहते हैं, तोएं। सही प्रोनाउंसिएशन करिए। अरबी आप पढ़िए, अरबी के जैसे आप पढ़िए त्वा, त्वा। उससे कुरान में लफ्ज़ आया तीनुन, तीनुन, तीनुन। उसका मतलब होता है मिट्टी, मिट्टी, ओके। तो आप सही प्रोनाउंस कर देखिए, ता में तो कोई डिफ़िकल्टी नहीं होती, त्वा, त्वा आपको सही से प्रोनाउंस करना है। तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आप ध्यान रखेंगे। फिर उसके बाद देखिए फ़ा, सीन और स्वाद। तिलावत में हम तीनों हर्फ को एक जैसे ही पढ़ देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल के लफ्ज़ कुरान में आया है इस्मुन, अलिफ यानी हमज़ा, फ़ा और मीम, इस्मुन, इस्मुन। और फिर उसके बाद सेम उसी से मिलता जुलता अलिफ सीन मीम अगर है वहाँ पे तो इस्मुन, इस्मुन। आप इस्मुन को भी आप इस्मुन पढ़ती हैं, जबकि ये देखिए कि सा से जो लिखा हुआ है, सा से, वो है इस्मुन मतलब गुनाह। और जो सीन से लिखा हुआ होता है, जो अलिफ सीन मीम यानी इस्मुन, इट्स ए नाउन, इस्म यानी नाम, नाउन। तो देखिए किस कदर गलतियां हम करते, जहाँ अल्लाह ताला गुनाह की बात करे आप बोल रहे नाम, नाउन। इसी तरीके से सीन और स्वाद, स्वाद जैसे कि बहुत कॉमन सा वर्ड है सूरत, हम बोलते सूरत, सीन वाव रा और गोलता, सूरतुन, सूरतुन। यानी कि जो इसकी सूरतें होती हैं कुरान की वो, ठीक है। और सेम उसी पैटर्न पे स्वाद के साथ, स्वाद वाव रा और गोलता, सूरतुन, सूरतुन, सूरतुन। फ़र्क रखिए दोनों में। उसका मतलब क्या होता है? सूरत, शक्ल सूरत जिसको कहा जाता है वो। तो प्रोनाउंसिएशन बहुत सही तरीके से करने की कोशिश करिए। अगला जो हर्फ है वो है हा, हा और हा, हा। कोशिश करिए इसको दोनों को सही प्रोनाउंस करने से, क्योंकि इससे भी मानी में बहुत बदलाव आ जाता है। जैसे कि हा से एक बहुत कॉमन लफ्ज़ है हलाल, हलाल यानी लॉफुल, ठीक है। फिर उसी तरीके से अगर हा से हिलाल यानी नया चाँद, हिलाल नया चाँद। तो प्रोनाउंसिएशन देखिए किस कदर से गलतियाँ हो रही है उसमें। फिर नेक्स्ट इज़ दाल
اور ڈاد، دال ڈاد۔ اس سے بھی قرآن میں ایک الفاظ ہم لوگ پڑھتے ہیں دلیل، دلیل یعنی کچھ ثبوت، اوکے، ڈولیل، ڈولل، ڈولل یعنی کہ گمراہ، ڈولل جس کو کہا جاتا ہے، ڈولل، ٹھیک ہے۔ تو داد اور دال میں بہت زیادہ جو ہے وہ اس میں بھی ڈیفرینس کرنے پر جو میننگ میں چینج ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد دیکھیں ذال، ذال، ز، وا، ز، وا، ذال، ز اور وا۔ کچھ الفاظ قرآن سے لیتے ہیں، ذال، ذل، ز سے ذل اور وا سے ظل۔ آپ سب اگر الفاظ آپ کے سامنے ہو تو آپ سب ایک جیسے ہی پڑھ دیں گے، لیکن معنی سب کے الگ۔ ذال سے جو ذل لکھا جائے گا، ذل، اس کے مطلب ہوتے ذلیل، ذلت، ٹھیک ہے۔ پھر ز سے جو لکھا جائے گا ذل، وہ ہوگا کسی کو پھسلانا، بہکانا، ٹھیک ہے۔ اور وا سے جو لکھا جائے گا وہ ہے سایہ، گھنی سایہ وغیرہ، چھاؤں جس کو کہتے ہیں، اوکے۔ نیکسٹ جو ہے یہ قاف، قاف اور کاف۔ قاف جو نقطے والا ہے اس کو تھوڑا سا بھاری کر کے آپ کو پڑھنا ہے، اور جو نقطے کے بغیر ہے اس کو ہلکا کر کے پڑھنا ہے آپ کو۔ پھر ایک بہت سا کامن سا ورڈ ہے قلب، قلب یعنی ہارٹ، دل، اور قلب، قلب یعنی کہ کتا۔ پھر اسی طریقے سے دیکھیے سورۃ الناس، سورۃ الفلق اور سورۃ الاخلاص میں ہم پڑھتے قل، قل، دیٹ از قل، قل هو اللہ احد۔ آپ اس کو پڑھتے قل هو اللہ احد۔ یہ کیا ہے؟ کل کیا ہے؟ کل۔ اگر آپ نے نقطے والے قاف کی جگہ پہ بالکل کل پڑھ دیا، بغیر نقطے والا کاف پڑھ دیا، تو قل، قل نقطے والا قاف اس سے جو آتا ہے قل، یعنی آپ فرما دیں، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیں۔ اور آپ نے وہاں پہ اس کو پڑھ دیا کل، کل، تو یہ کل کیا ہو گیا؟ تو کھا، یو ایٹ۔ اللہ اکبر، استغفر اللہ، اتنی بڑی غلطیاں۔ یہ الفاظ ہے قالو، قالو یعنی ان سب نے کہا، اور آپ اس کو پڑھتی ہے کالو، کالو ان سب نے کھایا۔ آپ سوچئے کہ ایسی ایسی غلطیاں کرنے کے بعد کیسے اللہ کے کلام کا اثر میرے دل پر آئے گا، کیسے آئے گا؟ اتنی غلطیاں۔ تو اللہ کے حضور میں بہت توبہ استغفار کریے، اور جو کوشش کریے کہ اس کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی انشاءاللہ۔ اور اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتے رہے کہ اللہ اب تک میں نے جو غلطیاں کی ہیں پڑھنے میں تو میرا کریکشن کر دے، کیونکہ اللہ کی کتاب ہے، ہمیں صرف اور صرف اللہ سے مدد مانگتے ہوئے جو ہے وہ اس کو پڑھنے کی کوشش کرنا ہے۔ اور لیکن پڑھنے سے پہلے آپ اپنے آپ سے ارادہ کریے کہ مجھے اب تلاوت اپنی درست کرنی ہے۔ انشاءاللہ جو کچھ بھی نالج مجھے حاصل ہو رہی ہے میں اس پر عمل کروں گی۔ اپنے آپ سے کامنٹمنٹ کریے، کیونکہ آپ کا کریکشن آپ کے ہاتھ میں۔ کیوں کہا میں نے ایسا؟ کیونکہ جب بندہ اپنے کریکشن کی، اپنی اصلاح کی ٹھان لیتا ہے تبھی اللہ تعالیٰ جو ہے اس کی ہیلپ کرتے ہیں۔ اور جو بندہ صرف قولاً منہ سے کہہ رہا ہے ارے میں کیا کروں، مجھے تو سمجھنا ہے لیکن میں کر نہیں پا رہی، دس اینڈ دیٹ، ایکسکیوزز دیتا رہے گا، بہانے بازی کرتے رہے گا، تو وہ بھول جائے، بالکل وہ بھول جائے اور بالکل یہ امید چھوڑ دے کہ اللہ اس کی ہیلپ کرے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ خود نہیں چاہ رہا ہے۔ اور اللہ کا معاملہ تو بندوں کے ساتھ بالکل وہی ہے جو بندے کا اللہ کے ساتھ ہے۔ تو پوری طریقے سے توجہ سے، کنسنٹریشن سے اللہ پہ توکل کرتے ہوئے کوشش کریے۔ کوشش مسٹ ہے اس کے اندر۔ آپ اگر کوشش نہیں کریں گی تو کوئی اور آپ کی اصلاح کرے گا نہیں، تو کوشش کریے اس کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی انشاءاللہ۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، آمین یا رب العالمین۔
ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ. الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.